अस्सलाम वालेकुम जी सारे वीरों का की हाल है दोस्तों। फोर्ड 4000 70 मॉडल फॉर सेल है। फ्रंट टायर तुम चेक कर सकते हो, अच्छी कंडीशन दे ने। ये जैनवन ही पेंट है, जिन्ना क्या आवे, रीपेंट नहीं आया। T4 का ब्लॉक लगे, बाकी ब्लॉक वगैरह बेदाग अक्सर इस जगह तो ब्लॉक दाग ही होंगे ने। फोर्ड दे फीड का पंप लग्या जी बाहर। कंडीशन है जी, टायर कमज़ोर ने क्योंकि ट्राली तो चल रहा है। रिम 4400 वाले ने 8 नटे। ये ट्यूबा के कन्ने दागी जे दोनों साइडा दे। बाकी हुक सीट दे नाल है। यह दूर दी लुक है जी। रेडिएटर ठीक है, फ्रंट जाली उतार के रखी। बंपर हाँ बंपर भी है दोस्तों, ले टुट गया सी लेकिन हम सही करवा के नाल लाएंगे तो फ्रंट जाली भी लाएंगे। इस साइड भी ब्लॉक ठीक है, अंदर की पोजीशन जी। बैटरी ला रखी है इन्होंने, बाकी कंडीशन बिल्कुल ठीक ने। इंजन नंबर चेक कर सकते हो। राइट साइड दा टायर, रिम स्लो मार। चाबी किधर ले गए? ओ चाबी स्टार्ट है आप चाबी से। मैकेनिकल तो अंदर से मैकेनिकल ठीक है। प्राइस की गल करता चला 5,25,000 रुपया डिमांड करते हैं। 5 लाख के अगे पीछे मिलेगा। ओवरऑल कंडीशन थोड़े सामने स्क्रीन पर नंबर आ रहा, ये राबता कर सकते हो। लोकेशन यदि पिंडी भट्टियां। अगर चैनल तो नवे सबसक्राइब करो, बैल आइकन दबाना ताकि हर नई आने वाली वीडियो तुहाडे तक लाजमी पहुँचे। बाकी कमेंट बॉक्स के अपनी राय लाजमी देनी। अल्लाह हाफिज़।